भाई साहब कैसे आएगा? आईना के सामने जाके इसे खड़ा होने से थोड़ी आएगा यार, जाके ढूंढो। आ जाना तू मेरे पास, कुछ नहीं होने वाला है, सामने जाओ। दूंगा इतना प्यार मैं। ये भाई पहले ये बताओ कितना प्यार दोगे, कितना दोगे? यार वीडियो देख लो, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। कितनी रात गुजारी है तेरे इंतजार में। बहुत रात गुजार दिया इस भैया जी ने तेरे लिए, क्या किया तू कैसे बताऊं जज्ब। और बताना नहीं पड़ेगा यार, समझ गया। बहुत मजा आ गया तुम्हारा वीडियो देख के यार। इसको लाइक दे दो जाकर कोई। चलो अगले वीडियो दिखाता हूँ। इंडियन जा पाकिस्तान। यार ये तो बहुत उल्टा सीधा ही बोलना लग गया, इंडियनी पाकिस्तानी कौन सा बात हो गया। चलो पहले वीडियो देखते हैं फुल, इसका बात करते हैं। किथे दी तू है रानी, मैं तेरा बाजीरा, बन जा मेरी मुस्तानी। इंडियन जा पाकिस्तानी, किथे दी तू। चलो कोई बात नहीं, हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे। चलो अगले वीडियो में चलता है। इसका तो आगा मुंडी कुछ नहीं समझ पाया यार, क्या बताओ। अगले वीडियो देखता है यार। वो जो मैंने तेरे से 4 साल पहले पैसे लिए थे ना, हाँ वो ही रहे। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुरा। यार ये बंदा तो 200 रुपया को पप्पी दे रहा था यार, मैं 500 को पप्पी दूंगा। और यार वो 500 रुपए उधार भी चाहिए थे। क्या बात है, 200 रुपया देकर 500 लेना चाहते, यानी कि मेरा दिख गया यार। मेरा तो मैं नहीं देने वाला यार, मैं नहीं देने वाला। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं भैया, अब ये दाढ़ी वाला चाचा क्या कहेगा पता है? ऐसे ऐसे मेरा दिल से लुक चला जा रहा है, यही कहना चाहता है यार। देख लो, विश्वास नहीं है तो वैसे वैसे कुछ लोग मेरे दिल से उतरते जा रहे हैं। जो મળે તારો સાથ તો ભૂલું બધી વાત। પ્રેમની આ મૌસમ છે, तुम आओ मेरे पास। जा रहा हूँ भैया, बुलाया मेरे को। देखो यार, जा नहीं पाया, क्या हो गया? रह जाओ मेरे साथ। यार मेरे बिना ही रहना होगा, डांस क्यों कर रहा है ऐसे? नहीं तो मैं जानने वाला था। नहीं, क्या बात है, कपड़ा चेंज करना ये क्या बात है? अभी तो तू बोल रहा था कि मेरे बिना रह नहीं पाएगा। यार रील्स वीडियो का प्रॉब्लम है कि चल रहा है, बातों में कपड़ा चेंज कर देता है यार, बहुत क्या बताऊं। और तुम्हारा भाई का भी एक कपड़ा चेंज किया था एक वीडियो में जाके देख लो, बहुत मजा आएगा यार। तुम्हारा भाई का भी कभी देख लिया करो। चलो दिखाता है मेरा वीडियोस। यार तुम्हारा भाई का वीडियो कमेंट में बताना कैसा लगा, बहुत ही बकचोदी लगा होगा, पता है मेरे को। चलो दिखाता है और वीडियोस पड़ा है जो कि। सुनो, मेरा नंबर डिलीट कर दो। क्यों, मजा खत्म हो गया? अच्छा सुन, तेरा नाम तो बता दे, नंबर डिलीट करना है। ओ हेलो बहन जी, इसको 2 थप्पड़ लगा के पूछो, तू कभी प्यार किया था या टाइम पास किया था? पूछ। चल निकल मेरी जिंदगी से। इस भैया जी को बोल रहा हूँ, भाई साहब ये सब करना नहीं चाहिए यार, किसी लड़की का लाइफ का बात है भाई, ये सब करना नहीं चाहिए, नहीं तो हम ऐसे रोस्ट मरते रहेंगे। तेरी जैसी बहुत आई, तेरी जैसी बहुत गई मेरी जिंदगी। तो यार वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताना, और तुम्हारा भाई को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इस तरह मजेदार वीडियो लेकर आएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद जो येल बटन है उसके साथ क्या बोला तूने? चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। Hey y'all, come look at this.